सर्दियों में खांसी और जुकाम हर किसी को परेशान करते हैं, लेकिन कुछ आसान घरेलू नुस्खे अपनाकर आप तुरंत राहत पा सकते हैं। सबसे पहले अदरक और शहद, ये गले को आराम देते हैं और खांसी कम करते हैं। दूसरा, तुलसी और काली मिर्च की चाय, जो जुकाम और खराश दोनों में असरदार है। तीसरा, रात को हल्दी वाला दूध, जो इम्यूनिटी बढ़ाता है और जल्दी आराम देता है। इन आसान नुस्खों से आप ठंड के मौसम में सेहतमंद रह सकते हैं। स्टे हेल्दी, स्टे सेफ।